ये बैग भी कब कब फट जाता है, अब मैं क्या करूँ, इसे चिपका देती हूँ। अब मैं जा रही हूँ बेटा, घर का ख्याल रखना, पढ़ाई भी करना। ठीक है मम्मा। मम्मी तो चली गई, अब चलो फटाफट से मैं अपने ड्रॉ से सारे कलर निकाल लेता हूँ। अरे आओ जल्दी आओ, अपने फेस का स्केच बनाओ, वो भी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके। क्या सच में बेटा? अरे हाँ जल्दी आओ जल्दी, अपने फेस ये लो लॉलीपॉप खाओ और ऐसा स्माइल करते रहो। हाँ ये बनने ही वाला है और ये देखो बन के तैयार हो गया अंकल। ये लो बेटा तुम्हारा पैसा। थैंक यू अंकल। ये लो भैया आपका भी स्केच। थैंक यू अंकल। आप लोग, मेरे पास बहुत सारे पैसा होता है, मम्मी के लिए एक पर्स खरीद लेता हूँ। चिंटू कहाँ चला गया? आने दो, आज इसको इतना मारूंगी कि उसके नानी याद दिला दूंगी। मम्मी मम्मी मैंने देखो आपके लिए क्या लाया। चिंटू कहाँ चला गया था तुम? मम्मी मैं तो आपके लिए पर्स लाने गया था। इतने महंगे पर्स तुम्हें कहाँ से मिला? मम्मी ये मैं लाया हूँ अपने पैसों से। सॉरी बेटा, मुझे माफ कर दे।